आप भी अगर अपने बच्चों को सर्दी, खाँसी, जुकाम की कंडीशन में केमिकल आदि से बनी दवाइयाँ और कफ सिरप दे रही हैं और जिनको लेने के बाद वो बस सारे दिन सोते रहते हैं, तो अगली बार जब कभी भी सर्दी, खाँसी, जुकाम की समस्या हो, तो अब जो मैं आपको बताने वाला हूँ, उसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। 100% नेचुरल है। इसके लिए बस आपको 3 चीज़ों की ज़रूरत होगी। सबसे पहला आधा छोटा चम्मच के करीब अदरक का रस। अब इसमें 2 से 3 काली मिर्च के दाने और थोड़ा-सा शहद मिलाकर अच्छे से मिला लें। बच्चों के लिए मात्रा आधा छोटा चम्मच के करीब रहेगी, जबकि बड़ों के लिए मात्रा 1 छोटा चम्मच के करीब रहेगी। दिन में 2 से 3 बार इसका प्रयोग आसानी से किया जा सकता है और पहले से दूसरे दिन में ही काफ़ी अच्छा लाभ आपको स्पष्ट रूप से दिख